अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? सब ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक हूँ। तो आज एक नए व्लॉग के अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? सब ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक हूँ। तो आज ही हम इजाज़ के गांव से एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। तो मैं जी इधर आज करने लगा हूँ ट्रैक्टर की सवारी। तो ट्रैक्टर की सवारी ऐसे कि मैं ट्रैक्टर चलाऊँगा, तो लाइफ में ये मेरा फ़र्स्ट एक्सपीरियंस होगा। तो चलें तो जी चलते हैं ट्रैक्टर चलाने। अच्छा तो जी सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ। सबसे पहले हम इसका स्विच ऑन करते हैं। स्विच ऑन करने के बाद ये एक बटन है, उसे प्रेस करके इसे स्टार्ट करते हैं। उसके बाद ये जी इसकी ये रेस है, ये नज़र आ रही होगी मेरे पाँव के पास आपको। ये फिट रेस है और ये हैंड रेस है। अच्छा उसके बाद जी ये है जी क्लच, ये मेरे इस पाँव के लेफ़्ट पाँव के नीचे। और इसके अलावा ये जो है ये ब्रेक है, ये कंबाइन भी लग सकती है दोनों टायर्स की और सिंगल की भी लग सकती है। इसके दरमियान में जॉइंट है, ये ख़त्म भी हो जाता है। और ये गियर है बिल्कुल जैसे गाड़ी का होता है। और ये इसका हाई लो है, मतलब हाई स्पीड और लो स्पीड है इसमें हाई स्पीड में मतलब अगर आपने तेज़ चलाना है, कहीं सफ़र पे जा रहे हैं तो हाई स्पीड में, अगर आपने हल वगैरह चलाना है तो फिर लो स्पीड में चला सकते हैं। इसके अलावा बाकी ये इसकी हैंड ब्रेक है। और ये यहाँ से इसका मतलब कि ये जिस टाइम चल रहा हो उसे बंद करना हो तो इसे खींच देते हैं, चोक है इसकी, यहाँ से ये बंद हो जाता है। इधर से ये जहाज़ बता रहा है, इधर से ही लाइट्स ऑन होती हैं। ये इतने सारे इसके स्टेप हैं। ठीक है तो जी आज हमने किया ट्रैक्टर की सवारी। तो जी ये बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था ओवरऑल। तो नेक्स्ट व्लॉग तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।